Patel, or main US se aayi hoon. Mere papa aur mama both Gujarati hai, aur main Gujarati pehle se hi bolti hu, par maine Hindi khud sikhi Bollywood filmon dekhe. Itni achhi nahi hai, par practice kar lungi. Abhi ek project aane wala hai jisme aap as a lead mein actress kaam karne wale ho. Kis tarah ki album hai, kya naam hai aur aapka kirdaar kis tarah ka hai? तो एल्बम का नाम है क्वीन बना दूंगा और ये बहुत क्यूट सी सॉन्ग है और हम एग्जॉटिक लोकेशंस पे शूट करने वाले हैं थाईलैंड एंड वेल फुकेट इन थाईलैंड एंड फीफी एंड सो कितना एक्साइटमेंट है आपके लिए? मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ कि मुझे ये चांस मिल रहा है. I'm going to work very hard to try to prove myself, and I'm very lucky that this opportunity has fallen into my lap. Bollywood mein kyun aana chahte hain? Bollywood, mere liye Bollywood hi ek sapna tha jab se main choti thi, aur kuch maine chahi nahi hai. I'm a third year medical student, but wo mere papa chahte the, but अब मैं ये अपॉर्चुनिटी गवाना नहीं चाहती हूँ. ललित सर ने बहुत प्रेम से मुझे अपॉर्चुनिटी दी है, तो मैं इसका फुल फ़ायदा उठाना चाहती हूँ. कितनी तैयारी की आपने प्रिया? बहुत ज़्यादा तैयारी की है हम सब ने, पूरी टीम ने. हम सब बहुत पैशनेट है हमारे काम के हिसाब से, और so we have a strict workout. We have a dance routine that we practice every day with Inder Sharma. He's also a choreographer for Shahid Kapoor. So we have a lot of big names in the working on the project right now, and I'm very excited. आप हिंदी फिल्में देखते हैं? हाँ जी, बस हिंदी फिल्में देखती हूँ. आपका सबसे फेवरेट कलाकार कौन है जिसको आप लाइक करते हैं या फिर आइडियल मानते हैं कि? So I know this is a bit overplayed, but Shah Rukh Khan is my favorite ever since I was little, growing up watching his movies. But also because he's a very hard worker, and I know he came from nothing. Like he whatever he is right now, he made himself because of his hard work, his dedication. He never gave up, and that's what I want to do. I want to prove myself, and even if I fail, I want to keep going. I want to try harder and harder until I'm good enough. So, जब से मैं बच्ची थी मैंने बॉलीवुड फिल्म ही देखी है. Ever since I was growing up, because my grandma would watch Hindi movies because she didn't know English, and I started watching Bollywood films, and I was very, very inspired by them. They were dramatic, they have everything. All these different stories that wouldn't occur in real life, all the things that you wouldn't say in real life are portrayed in Hindi cinema, and because we have so many different ideologies in India, and it's nice to see what the movies show us. आपके एक की बात करें जो एल्बम है क्वीन, इसमें एक पंजाबी गर्ल्स का लगता है किरदार है पंजाबी. क्या कहना है इसके लिए, कितनी तैयारी की आपने पंजाबी गाने के लिए? पंजाबी इसमें कहीं ना कहीं पंजाबी तड़का है, एल्बम है तो पंजाबी होगा ही. हाँ जी, Punjabi, there's a bit of Punjabi touch in it, and I feel like that's needed, or it's very necessary for now, like popular songs, especially for it to be popular in like clubs and dance clubs and stuff like that. And I understand Punjabi too, and I just can't speak it. But so like I said before, my dream's always been Bollywood everything. I feel like this will give me the platform that I need to be introduced into the Bollywood society, and maybe people will see me as a good candidate to work in more projects with them. And I think कुछ मैसेज देना चाहिए So I think hard work and passion drive success, and what I'm here to do in Mumbai right now is put my all into this project and
pray for the best. नमस्कार, मैं ललित पाइक राय, फिल्म निर्माता, और मन से मैं बहुत ही एक्टिव हूँ मैं अभी. और ये रीज़न आप सोच रहे होंगे कि क्यों भाई ये प्रोड्यूसर हैं तो ये पॉलिटिक्स में क्यों घुसे हैं, इसका रीज़न सिर्फ एक ही है. मैं यहाँ के लोगों की बहुत मदद करना चाहता हूँ और किया भी हूँ. जिसका जो हक है उसे वो मिलना चाहिए. प्लस फिल्म और एड्स में और म्यूज़िक वीडियोज़ में मेरा अभी से टारगेट है कि मैं सारे न्यू कमर्स को लॉन्च करूँ जो पूरा टाइम अपना देना चाहते हैं. दोज़ यू रियली वॉन्ट टू डू समथिंग रियली बिग, मैं उनको सपोर्ट करना चाहता हूँ पूरी तरह से, चाहे वो घर के लोग हों या बाहर के हो. अगर आपने आप में कुछ है और मैंने आपको पहचान लिया, देन आई विल ब्रिंग यू ऑन द सिल्वर स्क्रीन. अभी दो नए लड़के लड़कियों को आप लॉन्च कर रहे हैं, क्या है बताना चाहेंगे आप? जी, मेरे लिए तो वो नए नहीं है, मेरे लिए तो बहुत पुराने ही हैं. इनको मैं बहुत टाइम से देख रहा हूँ. सूरज खंडेलवाल जो लड़का है, ही इज़ लाइक माई कज़िन ओनली. मेरा जो बेस्ट फ्रेंड है उसका वो रिलेटिव है. ये बंदे में मैंने एक चीज़ देखा है कि ये जब से बॉम्बे आया है, मैंने इसको जो भी चीज़ बोला है करने के लिए, इसने कभी मेरे को सवाल जवाब नहीं किया है. एंड आई हैव सीन ट्रेमेंडस इम्प्रूवमेंट इन हिज बॉडी लैंग्वेज, उसके बोलने के तरीके से, उसका कॉन्फिडेंस, जो मैं अभी देख द काइंड ऑफ डेडिकेशन ही हैज गिवन टू दिस म्यूजिक वीडियो, तो मैं इसीलिए बहुत खुश हूँ. और आप विश्वास नहीं करेंगे, जितने लोग मेरे आसपास थे जिनको बिलीव नहीं हुआ कि नहीं ये न्यू कमर है कैसे कर पाएगा, आई प्रूव देम रॉन्ग कि नहीं भाई, मैंने सोचा है मतलब मेरा डिसीजन गलत नहीं हो सकता है. सेम चीज़ प्रिया के लिए भी है. प्रिया इज़ वेरी नोन, शी इज़ लाइक ए फैमिली फ्रेंड. वो वहाँ पे म्यूज़िक वीडियो की है, बट बॉलीवुड में अभी तक उसने कोई म्यूज़िक वीडियो किया नहीं है. जिस दिन मैंने सोच लिया कि नहीं मैं इन दोनों को करूँगा, प्रिया को भी जो बोला, तो मेरा डिसीजन फाइनल था. मैं उसमें कोई ऑप्शंस वगैरह नहीं रखा था. शी इज़ वेरी गुड लुकिंग गर्ल एंड शी इज़ ऑल्सो वेरी इक्वली इमेंसली टैलेंटेड. और उसको जिस तरह से होमवर्क करने बोला गया उस तरह से उसने किया, भले ही वहाँ पे थी नहीं. शी हैज़ कम ऑल द वे फ्रॉम अटलांटा, वहीं रहती है वो. अपने मेहनत में कोई भी कमी नहीं छोड़ी डे वन से. वो पूरे ग्रुप में हर किसी के साथ इंटरेक्ट कर रही है, अपना वीडियो भेज रही है, और इधर आने के बाद भी वो अपना टाइम टेबल फॉलो कर रही है. सो आई वॉन्ट डेडिकेटेड पीपल. मेरे को टेंटर्म वाले लोग पसंद नहीं है पहले से, मैंने ऑल भी फिल्म किए हुए हैं, बट मैं चाहता हूँ अगर कोई मेरे हाथ से निकल रहा है तो उनकी तारीफ पूरी दुनिया करे. सो दिस इज व्हाट आई वॉन्ट एंड आई एम रियली हैप्पी दैट आई हैव टेकन द राइट डिसीजन टू लॉन्च दिस टू पीपल एंड दे विल नेवर प्रूव मी रॉन्ग. एज ए प्रोड्यूसर आपसे जानना चाहेंगे, जो प्रोड्यूसर से पूछा जाए कि कितने बजट, बजट का तो हम नहीं पूछेंगे, क्या क्या इसमें शूट करने वाले हैं, और एक फिल्म का बजट है, इसमें फिल्म जैसे बजट को लेकर बना रहे हैं, क्या इफेक्ट यूज होंगे इसमें? ये डेफिनेटली जैसे आप एक छोटी फिल्म का बजट है, हम उस बजट में एक पूरा म्यूजिक वीडियो कर रहे हैं. लोग सोचते हैं कि भाई इसमें कोई रेवेन्यू मॉडल नहीं है, क्यों कर रहे हैं? देखिए क्या होता है ना, अभी आप देख सकते हैं सिंगल्स का दौर फिर से आ चुका है. ये पहले बीच में था नहीं, तभी आप देखेंगे बड़े बड़े एक्टर्स भी आजकल म्यूजिक एल्बम कर रहे हैं. क्यों कर रहे हैं? क्योंकि डिजिटल मार्केट इतना बढ़ चुका है ना, और यूथ जो हमारी जो ऑडियंस है, जो यूथ बन चुकी है, विच इज 70% ऑफ द ऑडियंस अपना यूथ है, वो लोग के पास ज़्यादा टाइम नहीं है. वो सिर्फ नेट पे देखे, उनको सही लगा और उसको क्लिक कर गए, वो चाहे उसमें कोई भी हो. और जिस तरह से आपको पता है कि हर कोई इस चीज़ को करना चाह रहा है, मैं थोड़ा अलग कराना चाह रहा हूँ. मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं बजट में कॉम्प्रोमाइज़ कर कहीं घर के अंदर शूट कर लिया, कहानी है वैसा वैसा नहीं करना चाह रहा हूँ. आई वॉन्ट टू शो इट अ वेरी लैविश स्केल की भाई एक इंटरनेशनल लुक रहेगा, फील रहेगा, जहाँ पे इन दोनों का इंट्रोडक्शन जाए. तो ये आप सोच लीजिए एक छोटी फिल्म ही है जहाँ पे ये दोनों लॉन्च हो रहे हैं, तो ये प्लेटफॉर्म उतना बड़ेगा है. आखिरी सवाल, क्या उम्मीद है आपसे इससे, इस एल्बम से? मेरी उम्मीद यही है कि बस लोग इस गाने को पसंद करें, इन दोनों न्यूकमर को बहुत पसंद करें और दोनों को आगे तक काम दें. थैंक यू.